Hello friends, today I am going to tell you how you can make eggless tutti frutti cake in cooker. So please like and subscribe my channel and keep watching. Let's start with the recipe. ओके तो ये एगलेस केक बनाने के लिए हमें चाहिए 50 ग्राम्स ऑफ बटर। ये 100 ग्राम का होता है बार, मैंने इसमें से हाफ़ ले लिया है जो कि 50 ग्राम्स। और मैंने लिया है हाफ़ कप योगर्ट और 50 ग्राम्स मैंने पाउडर्ड मिल्क लिया है। 1 कप मैदा, ऑल पर्पस फ्लावर भी बोलते हैं हम इसको, और हाफ़ कप शुगर लिया। हमने शुगर कम ली है क्योंकि पाउडर मिल्क में भी शुगर होती है। और ये हमने बेकिंग पाउडर लिया है 1 टेबल स्पून डालना है जो हमने। एंड वी हैव टूटी फ्रूटी ऑल्सो और वनीला एसेंस। आप चाहें तो इसमें पाइनएप्पल एसेंस भी डाल सकते हैं। ये आपका 1 टेबल स्पून डलेगा। और 2 पिंचेस ऑफ बेकिंग सोडा। हमने क्लैरिफाइड बटर भी लिया है जो हम अपनी रेसिपी में भी डालेंगे और ग्रीस करने के भी हमारे काम आएगी। तो मैंने सबसे पहले एक बोल में योगर्ट ले लिया है, बटर ले लिया है और पाउडर्ड शुगर ले लिया और इसको मैं अच्छे से स्टर कर लूँगी जब तक ये स्मूथ ना हो जाए। आपको इतने अच्छे से स्टर करना है कि ये एक थोड़ा सा क्रीमी बन जाए और शुगर अच्छे से मिक्स हो जाए। हम इसमें फिर क्लैरिफाइड बटर डाल लेंगे और इसको फिर से अच्छे से स्टर कर लेंगे। मैंने थोड़ा सा क्लैरिफाइड बटर छोड़ दिया है क्योंकि मुझे बाद में ग्रीसिंग के काम आएगा वो। जब आपका ये सारे इंग्रेडिएंट मिक्स हो जाएं तो आप एक सीव लेंगे और उसमें सारे अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाल लेंगे जो कि पाउडर्ड मिल्क, ऑल पर्पस फ्लावर, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर और शुगर है। शुगर हमने पहले मेल्ट कर ली थी, नॉट द शुगर, सॉरी। और आप इन सबको अच्छे से सीव कर लेंगे। हम इसलिए इसको सीव की हेल्प से करेंगे ताकि जब हम इसको मिक्स करें तो इसमें कोई लम्प्स ना आए और ये अच्छे से मिक्स हो जाएं। बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर का ऑल पर्पस फ्लावर के साथ मिक्स होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम साथ में ही डालकर इसको सीव कर लेंगे। अब ये अच्छे से हमने कर लिया है और साइड बाय साइड हम अपना हांडी को जो है या कुकर को जो है वो प्री हीट होने के लिए रख देंगे। मैंने ये सॉल्ट बार बार यूज़ किया हुआ है इसलिए इसका कलर थोड़ा ऐसा है, तो हम इसमें सॉल्ट और वायर एग डालकर इसमें रख देंगे। और मैं ये टिन लेने वाली हूँ और मैं आपको साइज़ दिखा रही हूँ कि ये इसके अंदर अच्छे से फिट हो जाता है। अब हम अपने इस टिन को ग्रीस कर लेंगे। ये स्टील की टिन है, ये एल्यूमिनियम टिन नहीं है। हम इसको बहुत अच्छे से ग्रीस कर लेंगे चारों तरफ से और ऑल पर्पस फ्लावर डाल के अच्छे से डस्ट भी कर लेंगे। अगर आपको डस्ट नहीं करना है तो आप बटर पेपर या पार्चमेंट पेपर भी नीचे बेस पर लगा सकते हैं। अब हम एक बोल में टूटी फ्रूटी लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑल पर्पस फ्लावर डालकर, बहुत थोड़ा सा ऑल पर्पस फ्लावर और रेजिन्स डाल के इसको आपस में मिक्स कर लेंगे। क्योंकि अगर आप इसको बिना ऑल पर्पस फ्लावर के साथ मिक्स करके अगर आप केक में डालेंगे तो वो सारी नीचे सेटल हो जाएंगी बजाय के आपके बैटर में मिक्स हो। अब हम अपने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो हमने छानकर साइड पे रखे थे इसको हम अपने जो स्मूदी बनाई थी हमने बटर और अपने वेट इंग्रेडिएंट्स की उसमें मिक्स कर लेंगे और हम एक ही डायरेक्शन में चलाएंगे और कट एंड फोल्ड मेथड से हम इसको अच्छे से स्टर कर लेंगे। ये देखिए ये बिल्कुल स्मूथ बन जाएगा और बिल्कुल लम्प्स नहीं होंगे। हम साइड बाय साइड थोड़ा थोड़ा मिल्क ऐड करते रहेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। हम सारा डाल देंगे उसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कट फोल्ड, कट एंड फोल्ड, इस हम मेथड से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम इसमें अब 1 टेबल स्पून वनीला एसेंस डालेंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो उसकी बहुत प्रोमिनेंट फ्रेगरेंस आएगी, तो इसलिए आप ज़्यादा ना डालें, 1 टेबल स्पून ही डालें। मैंने उससे भी थोड़ा सा कम लिया है। अब हम इसको फिर से अच्छे से एक ही डायरेक्शन में मिक्स कर लेंगे। आपका बैटर जो है एक ही डायरेक्शन में मिक्स करने से और कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स करने से बहुत ही अच्छे से फ्लफ़ी हो जाता है और लाइट हो जाता है, जैसे आप देख सकते हैं। और इसके अंदर एयर ट्रैप हो जाती है जो कि आपको बेकिंग में हेल्प करती है। अब हम इसमें टूटी फ्रूटी भी डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है।
हमने इसमें एग नहीं डाला है, फिर भी देखिए कितनी फ्लफ़ी है। ये टूटी फ्रूटी जब अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो हम इसको अपने टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ये आप देखिए रिबन कंसिस्टेंसी का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं होना चाहिए। फ्री फ्लोइंग है लेकिन रिबन कंसिस्टेंसी है। हम इसको अच्छी तरह से ट्रांसफ़र कर लेंगे अपने टिन में। और टिन में ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसको थोड़ा सा टैप कर देंगे ताकि ये ऊपर से स्मूथ हो जाए। अब हमारा ओवन ऑलमोस्ट प्री हीट हो चुका है। हम थोड़ा सा टेम्परेचर चेक कर सकते हैं अपने हैंड से। अगर आपको लगता है कि थोड़ा और हो जाना चाहिए प्री हीट तो आप उसको ढक दें दोबारा। अब ये अच्छे से प्री हीट हो चुका है, दैट मीन्स टॉप तक प्री हीट हो जाना चाहिए, उसके लिड तक। अब हम इसमें अपना टिन ट्रांसफ़र कर देंगे। ये टिन मैंने प्लेस कर दिया है और अब मैं इसको ढक दूँगी और इसको हाई फ्लेम पर, स्टार्टिंग में आप हाई फ्लेम रखेंगे। 30 मिनट्स तक हमें बेक करना है, तो स्टार्टिंग के 15 मिनट्स हम हाई फ्लेम पे रखेंगे और फिर हम इसको मीडियम पे कर बेक कर लेंगे। ये देखिए केक कितने अच्छे से फूल के ऊपर तक आ गया है। इसको चेक करने के लिए कि ये बेक हुआ है अच्छे से या नहीं, तो हम एक नाइफ़ या टूथपिक की हेल्प से इसको चेक कर लेंगे। हम इसके अंदर इंसर्ट करेंगे नाइफ़ और अगर वो क्लीन बाहर आता है तो दैट मीन्स वो अच्छे से बेक हो गया है। मैं 2-3 जगह से इसको चेक कर लूँगी, नॉट ओनली फ्रॉम द सेंटर। ये हर तरफ से क्लीन बाहर आ रहा है, दैट मीन्स ये अच्छे से बेक हो चुका है। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो हम इसके साइड्स जो हैं वो पहले निकाल लेंगे नाइफ़ की हेल्प से और इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इस तरह से हम अपनी प्लेट में इसको ट्रांसफ़र करेंगे। आप थोड़ा सा टैप करेंगे इसके बैक पे तो ये इजीली बाहर आ जाएगा, क्योंकि हमने डस्ट भी किया था इसको। ये कितना अच्छे से स्पॉन्जी और इतना ब्यूटीफुल इसमें कलर आया है। ये देखिए कितना स्पॉन्जी है, ये ऑलमोस्ट कॉटन जैसा बहुत ही सॉफ्ट केक बनकर रेडी हो गया है। और इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगा है, प्रिपरेशन टाइम जो है वो 15 मिनट्स लगा है और बेकिंग टाइम 30 मिनट्स लगा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।